पिल्लू आंखें बंद करो, आंखें बंद करो, तुम्हें सरप्राइज है। आंखें बंद करो, सरप्राइज। वाव आजी आणू पिल्लू मी तुला काय आणलं? गिफ्ट आणू हा डोळे बंद करा, तुला मी सरप्राईज आणलंय ना, तर तुला मी सरप्राईज दाखवतो। ठीक आहे, डोळे बंद करा, डोळे बंद करा, तुला मी काय आणलं? सरप्राइज। ये देखो, देखो इसमें क्या है। ये क्या है? वाव ये क्या है? पेन शार्पनर बुक ओके, अब ये देखो ये क्या है? टेक्स्ट बुक नहीं है, ये ड्राइंग बुक। मैंने फाइल मुस्तफा ये देखो स्टिकर। स्पीकर्स वाव स्पीकर्स अब ये देखो इसमें क्या है? वाव पुस्तक ड्राइंग कलर फील। वाव ड्राइंग कर फील इसमें क्या है? वाव क्या है ये? स्टिकर स्टिकर है। स्टिकर क्यूट क्यूट स्टिकर ये क्या है? वाव कलर्स क्रेयॉन्स। केवंस अच्छा है क्या? हाँ बाबा इसमें ये क्या है? ये तो घर वाला कलर है। ये है टेंट हाउस, तुम्हारा टेंट हाउस। वाह टेंट हाउस कलर अच्छा है क्या? हाँ अभी हाँ? ये गिफ्ट दे दो बाळा को, बाळा को गिफ्ट दे दो। हे तुझा गोली, ये गोली को गिफ्ट दे दो। माझ्या बुकवर बसला नहीं बस, हे बघा बसला। अभी चलो अनबॉक्स करो, हाँ अनबॉक्स करो टेंट हाउस को। ये रहने दो, क्रेयॉन्स बाद में करेंगे। अच्छा ये वाह ये अनबॉक्स करो, हे ये अनबॉक्स करो, चलो। हे बॉक्स हाँ आराम से, आराम से। वाह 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 कॉम्पा थैंक यू बाबा। वेलकम पिल्लू। आराम से निकालो पिल्लू, आराम से निकालो, ऐसे नहीं निकालते। डैडी थैंक यू बाबा। ये क्या है पिल्लू? ये क्या है? शार्पनर और ये लेजर इरेजर। इरेजर अच्छा, पेन ये क्या है? पेन पेंसिल। पेंसिल अच्छी लगी क्या? हाँ बाबा कौन नहीं करा। ओके, मैं निकाल के देता हूँ आपको। ये क्या है? स्केल। स्केल वाह, अच्छा लगा तुम्हें? हाँ बाबा बहुत अच्छा है ना? इसमें क्या है बाबा? ये तुम्हारी डायरी है पिल्लू, इसमें क्या लिख दिया आप? तुम्हारे नोट्स लिखते हो उसमें। ओके, हाँ और है घर टेंट हाउस की बॉक्स ये बताओ क्या है? स्टिकर्स ABCD वाले स्टिकर। वाले स्टिकर जैसे अनबॉक्स करते हैं। उसको बाद में अनबॉक्स करेंगे पिल्लू, ठीक है? उसको बाद में लगाएंगे हम, ठीक है? इसको अनबॉक्स करो, चलो। इसको बाबा मुझे नहीं आता। नहीं आता है? नहीं आता है। ठीक है, चलो पिल्लू, इसको क्या करना है हमें अभी? अनबॉक्स अनबॉक्स चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। हाँ चलो आराम से निकालो पिल्लू। अमित मियाँ, वाह, इसमें क्या है पिल्लू? कितने सारे छोटे छोटे ब्लॉक्स है। ये ब्लॉक से हम क्या बनाएंगे? इसका घर ऐसे कैसा बनाएंगे घर? ऐसे। वाह, तुम्हें पसंद आया ना? हाँ अब इसको ये तेरी कैसे केक खोलायचं? कसं काढायचं? कैसे खोलेंगे इसको? इसमें क्या है? छोटे छोटे ब्लॉक्स हैं। ब्लॉक इस ब्लॉक से हम क्या बनाएंगे? घर
यस, कैसा घर बनेगा? ऐसे ब्लॉक्स बर्गर पे एक चलो इसको हम निकालते हैं, ठीक है? है, चलो निकालते हैं। चलो शॉर्ट करते हैं। चलो हम स्टार्ट करते हैं अभी। इसमें क्या है चलो बिल्लू? स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या है? दरवाजा, दरवाजा, डोर। डोर, और ढूंढो इसमें क्या है? खिड़की, खिड़की है क्या? निकालो फिर, निकालो एक एक, क्या क्या है इसमें? और खिड़की और खिड़की ऐसे ऐसे लावाला गल्ला लावाला। घर बनाएंगे ना? हाँ घर बनाएंगे हम इसका। हाँ अच्छा लगा तुम्हें? हाँ बाबा का सरप्राइज पसंद आया पिल्लू? हाँ। अरे बता, ये फोन गिरा उछलाला। और इस क्यूट बेबी का नाम क्या है? बेबी अभिज्ञा। अभिज्ञा। चलो हाय बोलो सबको, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चैनल बोलो वेलकम टू यूट्यूब चैनल। यूट्यूब चैनल। हाय आई एम अभिज्ञा। हम अभिज्ञा, मैं अभिज्ञा हूँ। मैं अभिज्ञा हूँ। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। अच्छा यूट्यूब शॉर्ट करते। चलो एक एक निकालो। और इसमें क्या निकल रहा है? सगले बॉल ब्लॉक्स। चलो ठीक है। अभी ये क्या है? ये ड्राइंग बुक निकालो, ठीक है? ड्राइंग बुक्स के क्या निकालेंगे? चलो ड्राइंग बुक्स है ना इसमें। इसमें देखो क्या है? स्टिकर से। देखो स्टिकर्स। कौन से स्टिकर्स क्यों बाबा? बहुत सारे स्टिकर्स है पिल्लू। ये देखो, ये डॉल का स्टिकर है। ये क्या है बाबा? क्या पिल्लू? ये वाला स्टिकर। ये वाला चाहिए? वो बाद में लेंगे हम पिल्लू। यहाँ पे ना तुम यहाँ पे ड्राइंग कर सकती हो। तुम्हारे पास बहुत सारे क्रेयॉन्स हैं। क्रेयॉन्स दिखाओ। क्रेयॉन्स। क्रेयॉन्स का है। वाह कितने सारे अरे कलर बाबा हैं। निकले। कोई बात नहीं पिल्लू, उसमें डाल दो धीरे धीरे। धीरे धीरे। बताओ ये कौन सा कलर है? कितने सारे कलर्स है? ब्लू, ये कौन सा कलर है? पिंक, वाह। येलो, येलो कहाँ पे है? ये रहा येलो। ग्रीन। तुम्हें पसंद आया कलर पिल्लू? हाँ बहुत सारे कलर है ना। हाँ। तुम इस पे ये ड्राइंग बुक पे ड्रॉ कर सकती हो। चॉकलेट कलर है ये। ग्रीन कलर कहाँ है? ग्रीन कलर। ग्रीन कलर लो। ग्रीन कलर। वाह बाबा ते सब थोन दे। ठीक है, रख देते हैं उसको, इसमें डाल देते हैं, ठीक ये है? कौन सा कलर है? ये ब्लैक कलर है पिल्लू। ब्लैक कलर। वो मजा का ब्लैक कलर। यस। इसमें एक एक डालो। डाल दो उसमें, ठीक है? एक एक करके डाल दो। देखो मेरी पेंसिल बॉक्स की इसमें ये मेरी पेंसिल बॉक्स की पेन्स रख सकते हैं। और ये दोस्तों स्टिकर्स। दोस्तों अब इसमें क्या है? इरेजर। इसमें टायर है। इसमें ताली वाली बुक है। और इसमें एक बैटरी का है इरेजर। और इसमें स्टिकर्स भी है। बाबा का दोस्तों है लेमन से। ये देखो दोस्तों, ये बुक है। अकने बुक। ये क्या है आपका?
ये क्या लाए? है टेन हाउस और दोस्तों को दिखाओ। फिर पता है दोस्तों ये घर के भी माइक कलर की घर कलर है दोस्तों। इसमें क्या क्या है आपके यहाँ? ये क्या है? इसमें एक ड्राइंग कलर। ये क्या है अभिज्ञा? कलर सेट। कलर सेट है। ये कलर से इस बुक में हम क्या करेंगे बेटा? इसमें कलर्स करेंगे, इसमें उन्हें करेंगे कलर। वाह, और इसमें क्या क्या है? इसमें रैबिट भी है ना? ये कलर इसमें कलर फिल करेंगे। हाँ। और ये क्या है आपका बेटा? ये क्या है? ये तुम्हारी डायरी है मेरे बिटिया की। ये इरेजर, ये स्केल, ये पेंसिल है। ठीक है, दोस्तों को हाय बोलो। हाय हाय दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चैनल मैं अभिज्ञा, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। हेलो दोस्तों फ्रेंड्स, ये डाली है शॉर्पनर है, ये इरेजर है और लेजर की भी शेकेर आके इसमें मैं पेंस भी थोड़ा थी और ये तेरी बुक मेरी और ये स्टिकर से और ये मेरी कलर्स पेन थे और ये मेरी बुकें और ये मेरी ब्लॉक से इसमें कलर थे और बैट थे। ये बैट किसके लिए लाई है हमने बिटिया? बैट के ये अपने बाड़ा के लिए लाई है ना? बाला की से बैट मारते हैं। अच्छा, चलो फ्रेंड्स को बोलो, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय, सी यू नेक्स्ट टाइम। बाय। हाई फाई करो दोस्तों को, हाई फाई करो। बाय।